दोस्तों ये जो आप डिवाइस स्क्रीन पे देख रहे हो ना, इस डिवाइस की मदद से आप समझ सकते हैं कि आपकी गाड़ी में कौन सा मोबिल लगेगा। आपने एक चीज देखा ही होगा, जब भी आपने इंजन ऑयल खरीदा होगा तो उसपे ये 2 नंबर तो लिखे ही होंगे और ये नंबर अलग अलग होंगे, जैसे कि 0W40 से लेके 15W40 तक। उसमें W का मतलब होता है विंटर, और W के आगे जो नंबर जितना छोटा होगा ना, तो उसमें रखा हुआ मोबिल भी उतना ही पतला होगा, और जिस W के आगे जितना बड़ा नंबर होगा उतना उसका मोबिल गाढ़ा होगा। तो 0W40 वाला मोबिल उन जगह यूज किया जाता है जहाँ पे बहुत ज्यादा ठंडी होती है, क्योंकि पतला होने के कारण वो आराम से इंजन में पूरा फैल जाता है। और जो सबसे गाढ़ा वाला मोबिल होता है, जो कि है 15W40, उससे ज्यादा गर्मी वाले जगह पे यूज करते हैं, क्योंकि गर्मी के कारण वो गाढ़ा मोबिल पतला हो जाता है और इंजन में फैल जाता है।